નમસ્તે, હું આદર્શ છું. વેલકમ ટુ આદર્શ એજ્યુકેશન સોસાયટી. સ્ટાન્ડર્ડ થર્ડ, સબ્જેક્ટ ઇંગ્લિશ, યુનિટ 6, ટ્રાફિક લાઇટ્સ. હેલો ડિયર સ્ટુડન્ટ, હાઉ આર યુ ઓલ? સ્ટાન્ડર્ડ થર્ડ, સબ્જેક્ટ ઇંગ્લિશ, યુનિટ 6, ટ્રાફિક લાઇટ્સ. ટુડે વી વિલ ડુ એક્ટિવિટી 2. ઓન ધ પ્રીવિયસ વિડિયો વી હેડ કમ્પ્લીટેડ અવર એક્ટિવિટી 1. And we had learned about different signs, traffic signs, and we had learned their meanings, and we had write down the table where do we see the signs, right? तो हमने previous video में बहुत सारी जानकारी signs के बारे में जानी थी, right? On this video we will do first activity 2. So children, please open your textbook page number 40, and we are doing activity 2. There is a one poem, right? Now let's read the rhyme first. Okay, now let's read. Red light, red light, what do you say? Red light, red light, what do you say? I say stop, stop. I say stop, stop. Stop right away. On this paragraph, in this poem, it's telling red light, red light. What do you say? Red light, red light. Aap kya kehte ho, right? I say stop, stop. Main kehti hu stop, stop. Right? Main kehti hu stop, stop. Stop right away. Ab bhi kya hume stop ho jao? Red light jab hum dekhte hain, right? Jab bhi aap road pe aapne dekha hoga signal hai. Jaise hi aapne red light dekhi to car ko ya bus ko to kya karna padta hai? Stop karna padta hai. Because of red light tells to stop. Red light ka kya hota hai? Red light means stop. You have to wait. Stop. Okay? To dekhte hain orange light kya kehti hai, right? Okay. Orange light, orange light. Orange light, orange light. What do you mean? Orange light, orange light. What do you mean? I mean wait, wait till the light goes green. Now what is the meaning of orange light? आपने देखा ही होगा traffic signal में आपने देखा है ना, orange light जब first होती है red light, right? जैसे ही red light खत्म होती है तो बाद में बारी आती है orange light. जैसे ही orange light start हो जाती है तो उसका मतलब क्या होता है? Wait करने को बोलते हैं. Orange light wait करने को कहता है कि जब तक green light ना on हो तब तक आपको wait करना है. The first red light is telling to stop. Red light stop करने को कहती है यहाँ पर. Orange light क्या कहते हैं? Wait till the green light जब तक on नहीं होती तब तक आपको wait करना है. It means you have to be prepared your car. Okay? आपकी गाड़ी चालू रखनी है. जैसे ही red light से orange light तक आए green light का सिर्फ wait करना है. जैसे green light मिलती है जब देखते हैं क्या करते हैं यहाँ पर, right? Green light. What do you see? Green light. What do you see? I say go and go right away. जैसे ही हम green light देखते हैं तो हम क्या करते हैं? We are starting our. Okay? हम जल्दी से हमारी गाड़ी चालू करके हम जल्दी से चले जाते हैं, right? Because of green light. Green light क्या कहती है? Because go and go right away. अभी कभी जाओ. जैसे ही हम green light देखेंगे तो हमें जाना पड़ता है जल्दी से. तो red light क्या कहती है? Stop. Orange light wait. And green light go. So this is very clear, right? तो चलो जल्दी जल्दी से one more time एक बार poem read कर लेते हैं. Okay? Red light, what do you say? I say stop, right away. Orange light, what do you mean? I mean wait till the light goes green. Green light, what do you say? I say go and go right away. So children, this poem is complete and we had learned about red light, orange light and green light. Right children? This is very clear right now. Now dear children, let's start our activity 3. Now please open your page number 40 and let's continue with activity. Listen your teacher, she read the story. Then read it silent and
allowed some parts as directed by your teacher. तो बच्चों हमें ये स्टोरी रीड करनी है, यहाँ पे बहुत ही प्यारी सी स्टोरी है, राइट? तो मैं जहाँ पे आपको बोलूँ वहाँ पे आपको साइलेंस थ्री बहुत ही धीरे से आपको रीड करना है, और जहाँ पे ऐसे सेंटेंसेस आएंगे तब वहाँ पे हम थोड़ा लाउडली रीड करेंगे, ओके? तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारी ट्रैफिक लाइट्स, ओके? नाउ लेट्स स्टार्ट अवर स्टोरी. ऑन बिजी क्रॉस रोड देयर वेयर थ्री ट्रैफिक लाइट. ट्रैफिक लाइट कितनी होती है? थ्री. कितनी? रेड, ऑरेंज एंड ग्रीन, ओके? रेड, ऑरेंज एंड ग्रीन. एक ऐसा बिजी रोड था जहां पे ऐसी ट्रैफिक लाइट थी. आपने देखा होगा ज्यादातर बिजी रोड यानी कि फोर रोड का क्रॉसिंग होता है, राइट? तो ज्यादातर ट्रैफिक लाइट वहां पे हमें देखने को मिलती है, राइट? तो एक ट्रैफिक लाइट के बारे में ही ये स्टोरी है. तो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्या है, ओके? देयर इज सो मच ट्रैफिक ऑन द रोड टुडे. देयर इज, वहां पे उस टाइम बहुत ही ट्रैफिक थी उस दिन. टुडे, आज के दिन पे बहुत ही ज्यादा ट्रैफिक थी. सो मेनी कार्स, स्कूटर्स, रिक्शा एंड बसेस सेड रेड लाइट. अब रेड लाइट है वो कहती है कि आज के दिन पे बहुत ही ज्यादा ट्रैफिक है, बहुत सारे बसेस है, कार्स है, रिक्शा है, और बहुत सारी ट्रैफिक है. रेड लाइट ऐसे कह रही है, राइट? वी हैव टू कंट्रोल ऑल ऑफ देम सेड ग्रीन. ग्रीन ने क्या कहा? हमें तो इन सबको कंट्रोल करना पड़ेगा, राइट? जस्ट देन अ ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर केम अप टू द लाइट्स एंड स्विच्ड देम ऑन. दे हैड ग्रेट फन टुगेदर. क्योंकि जैसे ही टाइम होता है तो ट्रैफिक पुलिस आते हैं, और अपना टाइम जैसे ही होता है तो ट्रैफिक की लाइट ऑन कर देते हैं, राइट? वो ऑन कर देते हैं तो जल्दी से सारी लाइट्स रेड, ऑरेंज एंड ग्रीन स्टार्ट हो जाती है, राइट? ओके. तो ऐसे रोज के रोज जो ये काम ये लोग करते हैं, राइट? रेड लाइट अपना वर्क करती है, ग्रीन लाइट अपना वर्क करती है, ऑरेंज लाइट अपना वर्क करती है. तो टुगेदर उनको सब साथ में काम करने में बहुत मजा आता है, पूरा दिन बहुत ही फन करते हैं, राइट? दे हैड ग्रेट फन टुगेदर. साथ में बहुत ही फन मजे करते हैं, राइट? दे एंजॉयड स्टॉपिंग एंड द व्हीकल्स लेटिंग द पीपल्स क्रॉस एंड देन अलाउिंग द व्हीकल्स गो. तो उनका काम क्या है? फर्स्ट स्टॉपिंग द व्हीकल्स. पहले तो वो व्हीकल्स को स्टॉप करते हैं, फिर लेटिंग द पीपल गो. तो आपने देखा होगा कि जैसे ही व्हीकल्स को स्टॉप करने का एक ज़ेब्रा क्रॉसिंग होता है, रेड एंड व्हाइट एंड ब्लैक पट्टे होते हैं, राइट? आपने देखा होगा स्ट्रेट्स होते हैं. तो वो ज़ेब्रा क्रॉसिंग से पीपल्स को जाने देते हैं, ये साइंस, राइट? रेड लाइट, ग्रीन लाइट, वो व्हीकल्स को स्टॉप करते हैं और पीपल्स की सेफ्टी के लिए स्टॉप करके पीपल्स को क्रॉस करने देते हैं. एंड देन अलाउिंग द पीपल व्हीकल्स को, जैसे पीपल्स चले जाते हैं, राइट? तो बाद में व्हीकल्स को जाने की अनुमति देते हैं और छाने देते हैं, अलाउ देम, ओके? ब्लिंक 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 दे वेंट. फिर जैसे ही, क्योंकि आपने देखा होगा रेड लाइट होती है, ग्रीन लाइट होती है, ऑरेंज लाइट होती है, ऐसे ऐसे ब्लिंकिंग ब्लिंकिंग चालू ही रहता है, उनका पूरा दिन काम कंटिन्यू चालू रहता है. दे वर्क हार्ड ऑल टूडे एंड बाई नाइट दे वेयर रियली टायर्ड. क्योंकि पूरा दिन कंटिन्यू वो लोग काम करते रहते हैं. आपने देखा होगा सुबह सुबह एट द मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग से ही सिग्नल्स स्टार्ट हो जाते हैं, राइट? और जैसे क्योंकि व्हीकल स्टार्ट हो जाते हैं, सिग्नल भी सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट हो जाते हैं. एट नाइट, बहुत ही लेट नाइट को जब व्हीकल्स स्टॉप होते हैं, लेट नाइट को सिग्नल्स को आराम मिलता है, तब उसकी लाइट्स ऑफ कर दी जाती है. ट्रैफिक पुलिस जो होता है, ऑफिसर होता है, वो उसकी लाइट्स ऑफ कर देता है, राइट? तो पूरा दिन काम करके एट नाइट को इतना थक जाते हैं. दे वर्क हार्ड ऑल डे एंड बाय नाइट दे वेयर रियली टायर्ड. बाय नाइट बहुत ही वो टायर्ड हो जाते हैं, बहुत ही थक जाते हैं. सो दे वेयर ग्लैड टू बी स्विच्ड ऑफ. वो लोग इतना खुश हो जाते हैं, क्योंकि आपने भी देखा होगा पूरा दिन हम स्कूल में इतना वर्क करके
थक जाते हो और फिर बाद में आप घर जाते हो तो कितना मजा आता है और फिर रेस्ट करने को मिलता है और आप कितना ग्लैड खुश हो जाते हो वो जाते हो। तो सेम एज इट इज यहाँ पे भी सिग्नल्स भी ऐसे ही फील करते हैं क्योंकि पूरा दिन वो लोग वर्क करते हैं और रात को जैसे ही उसकी लाइट स्विच ऑफ होती है तो इतनी खुशी होती है। इट हैज बीन सच अ बिजी डे से ऑरेंज वॉन्ट टू रेस्ट नाउ। ऑरेंज अब कहता है नाउ ऑरेंज इज टॉकिंग विद ग्रीन लाइट एंड ऑरेंज लाइट। ऑरेंज लाइट क्या कहता है? इट हैज बीन सच अ बिजी डे आज का दिन कितना बिजी था। ऑरेंज कहता है आई वॉन्ट टू रेस्ट नाउ मुझे आराम करना चाहिए। बिजी आज रेड रेजिंग हिज आईब्रोज वैसे बिजी क्यों क्वेश्चन करता है एंड टायर्ड लव ग्रीन। अब वो ग्रीन पहले तो बिजी कहता है रेजिंग हिज आईब्रोज एंड फिर ग्रीन कहता है टायर्ड हंस के कहता है टायर्ड क्या बात कर रहे हो दोनों उसका मजाक कर रहे हैं। ऑरेंज वॉज पजल्ड एट देयर क्वेश्चन व्हाट डू यू मीन ही आस्क्ड। दोनों के ऐसे एक्सप्रेशन देख के वो पूरे उसको ऐसे पजल्ड जैसा हो जाते कि ये लोग मुझे ऐसा क्यों कह रहे हैं ऐसा क्यों पूछ रहे हैं। ऑरेंज वॉज पजल्ड एट देयर क्वेश्चन तो इतना कंफ्यूज हो गया था पजल्ड हो गया था कि ये लोग मेरे सामने ऐसे क्यों एक्सप्रेशन कर रहे हैं और ऐसे मुझे क्यों पूछ रहे व्हाई दे आर आस्किंग मी लाइक दिस व्हाट डू यू मीन ही आस्क्ड। Next morning, when the lights were switched on, orange did not work. After a while, there was chaos on the busy road. Morning को जैसे ये time होता है, जैसे signals को on करने का time होता है, same as it is रोज की तरह ही police जो traffic officer था, वो आया और अपनी lights जो traffic की light थी, वो on की. तो जैसे ये switch on कर दी, तो उसी time पे orange light वर्क नहीं कर रही थी राइट ऑरेंज डिड नॉट वर्क।
आफ्टर अ व्हाइल इतनी इतना भीड़ हो गई, इतनी अव्यवस्थाएं हो गई और जम्मू पूरा गड़बड़ गड़बड़ी हो गई कि पूरा रोड बिजी हो गया। जो ट्रैफिक के कारण जो बिजी होते हुए भी इतनी स्मूथली जो ट्रैफिक सॉल्व हो जाती है, उसके बदले इतना बिजी हो गया, पूरी गड़बड़ी होने लगी थी। राइट, ओके। ट्रैफिक केम टू द हाफ व्हेन द लाइट सडनली टर्न रेड अगेन व्हेन नाउ नेक्स्ट पेज दे सडनली टर्न ग्रीन देयर वाज अ मोर कंफ्यूजन। इतनी कंफ्यूजन स्टार्ट हो गई थी क्योंकि ऑरेंज लाइट तो वैसे भी नहीं हो रही थी। राइट, तो फर्स्ट क्या होता था, ट्रैफिक केम द हाफ, जैसे ही हेल्प होता था, ट्रैफिक होता था, व्हेन द लाइट सडनली टर्न रेड, ऐसे अचानक से टर्न रेड लाइट हो जाती थी। राइट, अचानक से रेड लाइट होती थी, फिर अगेन फिर क्या होता था, ऑरेंज लाइट तो चल नहीं रही थी तो अगेन फिर से ग्रीन लाइट ऑन हो जाती थी, सडनली टर्न ऑन ग्रीन। तो जो वेट करने का बीच में जो पोज था वो चला गया था और इसके कारण बहुत ही कंफ्यूजन स्टार्ट हो गई थी। आपने देखा ही होगा पहले रेड लाइट के कारण स्टॉप होता है। राइट, और स्टॉप होने के डायरेक्ट ग्रीन लाइट होने के बाद तो जल्दी से आपको कार फिर से स्टार्ट करके जल्दी आपको वहां से मूव, यू हैव टू गो फ्रॉम देयर, तो कितनी कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है। राइट, तो बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन हो गई थी। राइट, तो नेक्स्ट हम देखते हैं पेडेस्ट्रियन रैन हियर एंड देयर हॉप फ्रॉम ड्राइवर्स कैब फ्रॉम इन ईगरली। इतना ज्यादा हॉर्न बजने लगा था क्योंकि पेडेस्ट्रियन का मतलब होता है जो ज्यादातर चलने वाले जो पीपल्स होते हैं ना, क्योंकि वो व्हीकल्स नहीं यूज करते और चल के ही हर जगह पे जाते हैं, तो उनको भी एक सिस्टम बहुत ही बिगड़ गई थी, पूरा ही गड़बड़ी हो गई थी क्योंकि कभी भी व्हीकल्स आ रहे थे, कभी भी पीपल्स यहाँ से वहां जा रहे थे, हॉर्न बज रहे थे, यहाँ वहां जा रहे, अब जहां पे भी उनको हॉर्न बजते जा रहे थे, पूरा हॉकिंग हो रहा था। टू टॉप इट ऑल सम कर्व्स केम टू द मिडल ऑफ द रोड एंड सेटल्ड डाउन वेरी चूइंग द कर्ड। अब और एक बड़ी गड़बड़ी हो गई, एक तो इतना ट्रैफिक जाम हो गया था, व्हीकल्स यहां से वहां हो रहे थे, रेड लाइट और ग्रीन लाइट, रेड लाइट और ग्रीन लाइट में कितनी कंफ्यूजन हो रही थी, उसमें पेडेस्ट्रियन जो वॉकिंग करने वाले पीपल थे उनको भी इतनी प्रॉब्लम हो रही थी, यहां से वहां हो रहे थे, यहां से वहां चल रहे थे, जहां देखो वहां पे हॉर्न बज रहे थे, उसमें एक बड़ी प्रॉब्लम फिर से आ गई। बहुत सारी ऐसी काउस थी जो आई और रोड के बीचों बीच मिडल में ही बैठ गए, शांति से अपनी चूड़ी चबाते चबाते वो बैठ गए मिडल में बहुत ही शांति से। नाउ इससे बड़ी कोई गड़बड़ी हो सकती है, अब तो क्या करे, रेड लाइट और ग्रीन लाइट तो गए, अब देखते हैं नेक्स्ट क्या होता है। अ स्कूटराइज्ड स्किड एंड हैड अ नेस्टी फॉल व्हेन द रेड लाइट सडनली वेंट ऑफ। अब क्या होता है, स्कूटर चलाने वाला होता है ना, वो अचानक से जो रेड लाइट हो जाती है, क्योंकि उसकी स्कूटर वो चला रहा होता है, ग्रीन लाइट देख के वो चला रहा होता है और जैसे ही उसने रेड लाइट देखी तो अचानक से हम ब्रेक लगा देते हैं। राइट, तो जैसे ही उसने ब्रेक लगाई इतनी बड़ी बहुत ही बुरा हाल हो गया था, उसकी जो स्लिप हो गई थी, स्किल का मतलब स्लिप हो गई उसकी स्कूटर और उसे पूरा बहुत ही बुरा हाल हो गया था। When the traffic police officer realized that orange was not working, he said, "Why isn't orange working?" वो उसे realize पता नहीं था कि orange light नहीं चल रही, उसका तो regular light था इसलिए उसे ऐसा लगा था कि सब लाइटें चल रही थी, लेकिन ये जो गड़बड़ी हो रही थी उसका उसको reason नहीं पता था। तो जैसे ही ये सब incident होते जा रहे थे रियलाइज किया कि हाँ ये तो ऑरेंज लाइट नहीं चल रही है, ऐसा क्यों हो रहा है, विदाउट ऑरेंज हाउ कैन आई कंट्रोल द ट्रैफिक। अब वो कहता है ये ऑरेंज के बदल मैं ट्रैफिक को कंट्रोल कैसे करूंगा, लेट मी स्विच देम ऑफ नाउ और चेक अगेन इन द एमओ। अब वो कहता है चलो मैं काम करता हूँ, लाइट्स को ऑफ ही कर देता हूँ, रेड लाइट और ग्रीन लाइट दोनों चल रही थी, ऑरेंज लाइट तो वैसे भी नहीं चल रही थी, तो बाद में वो सोचते हैं कि चलो मैं
लाइट्स ऑफ कर देता हूँ, रात को मैं देखता हूँ, इवनिंग को मैं देखूंगा क्या प्रॉब्लम है। रेड एंड ग्रीन हियर द ऑफिसर्स वर्ड्स। अब रेड और ग्रीन ने सुन लिया था ऑफिसर क्या कह रहा था। दे रियलाइज दैट एवरीवन इज इम्पोर्टेंट इन हर ओन वे। अब वो दोनों को रियलाइज हो गया क्योंकि उन दोनों ने इतने हार्ड वर्ड्स कहे थे ऑरेंज लाइट को कि तुम्हारी जरूरत नहीं है, यू आर यूजलेस एंड वी डोंट नीड यू, हमें तुम्हारी जरूरत ही नहीं है बिल्कुल, तुम करते ही क्या हो, तुम तो फ्यू मिनट्स के लिए हो बिटवीन में, या ये वो ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत सारी बातें ऐसी सुनाई थी। लेकिन अब उसे रियलाइज होता है कि नहीं नहीं भाई ऐसा नहीं होता, सबकी अलग अलग खूबियां होती है और सबकी अलग अलग इम्पोर्टेंस होती है। राइट, दे वेयर सॉरी फॉर बीइंग रूड टू ऑरेंज एंड फॉर व्हाट दे हैड सेड टू हिम। अब वो अपने आप को सॉरी कहते हैं और ऑरेंज को भी, ऑरेंज लाइट को भी सॉरी कहते हैं जो उन्होंने जो रूड बिहेवियर ऑरेंज लाइट के साथ किया था। राइट, और ही सेड सॉरी विदाउट ऑरेंज दे वेयर नॉट अ टीम। क्योंकि यहाँ पे टीम वर्क है। राइट, जैसे टीम वर्क में काम होता है वो अकेले से नहीं होता है, फर्स्ट थिंग इज दैट। तो यहाँ पे थ्री लाइट्स साथ में मिलके ही सिग्नल बनता है। राइट, ट्रैफिक सिग्नल थ्री लाइट्स को साथ मिला के ही बनता है। अगर एक लाइट भी कम हो जाएगी तो उसकी इम्पोर्टेंस यहाँ से चली जाएगी और टू लाइट्स के सवाल है तो वो काम पूरा नहीं होता, वो काम अधूरा रह जाता है, गड़बड़ी स्टार्ट हो जाती है। राइट, तो ऑरेंज विदाउट ऑरेंज दे वेयर नॉट अ टीम। क्योंकि यहाँ पे टीम की जरूरत होती है, वहां पे सेपरेट सेपरेटली काम करने से कोई मतलब नहीं होता है, ऑरेंज लाइट के बगैर कोई टीम नहीं बनती है। राइट, राइट, दे कुड नॉट वर्क बाय हिमसेल्फ एंड नाउ ऑरेंज वॉज नॉट वर्किंग बिकॉज ऑफ देम। अब उसको रियलाइज होता है कि हम जब साथ में काम करते हैं तो एक बात अलग है, लेकिन हम जब साथ में नहीं है तो हमारा काम पूरा नहीं होता। वी कांट डू वर्क बाय हिमसेल्फ। हम हमारे अकेले से हम कोई काम करने जाएंगे तो वो होगा नहीं। राइट, तो टीम वर्क की जहाँ पे जरूरत है वहां पे हमें टीम में ही साथ में ही चलना होता है, दूसरों की सेल्फ रिस्पेक्ट के बारे में सोचना होता है, दूसरों को हर्ट ना हो उसके बारे में सोचना है। सिर्फ हम हमारे बारे में ही सोचते जाएंगे तो ये टीम यहाँ से बिखर जाती है, टूट जाती है टीम और दूसरों को हर्ट फील हो जाता है। राइट, तो दिस इज नॉट गुड ना बिकॉज ऑफ देयर हार्ड वर्ड्स। उन्होंने इतने हार्ड वर्ड्स कहे थे ऑरेंज लाइट को, इतना बुरा फील करवाया था जिसके कारण अब ऑरेंज लाइट तो वर्क ही नहीं करी थी, उसने तो अपना काम छोड़ दिया था। राइट, बिकॉज ऑफ हिम, बिकॉज ऑफ रेड लाइट एंड ग्रीन लाइट। राइट, एंड ऑरेंज लाइट ही वॉज थ्रिल्ड टू हियर द पुलिस ऑफिसर वर्ड्स। ही वॉज सो हैप्पी, ही वॉन्टेड टू सिंग एंड डांस। जैसे ही ऑरेंज लाइट ने पुलिस ऑफिसर के जो वर्ड्स उसने सुने थे कि मैं ऑरेंज लाइट के बगैर मैं कैसे जॉब कंट्रोल करूंगा ट्रैफिक को, आई कांट डू दिस। राइट, वो इतना खुश हो गया था और उसको ऐसा मन हुआ मैं सिंगिंग करूं, डांसिंग करूं, वो हैप्पी हो गया था, पूरा पूरा हैप्पी हो गया था। विदाउट मी द पुलिस ऑफिसर विल नॉट ऑपरेट द लाइट्स। अब वो कहता है कि मेरे बगैर वो लाइट ऑपरेट नहीं करेगा। दैट मीन्स आई एम ऑल्सो यूजफुल, मर्मर्ड ऑरेंज। अब वो अंदर ही बोलता है। राइट, धीरे धीरे मर्मर का मतलब स्पीक इन अ लो क्वालिटी वॉइस, बहुत ही कम क्वालिटी में वो कहता है कि मेरे बगैर वो तो लाइट्स को ऑपरेट भी नहीं करेगा, प्लस अब वो मेरी इम्पोर्टेंस है, मैं भी यूजफुल हूँ, इतना वो बोलता है, अपने आप को वो बात करता है। रेड एंड ग्रीन हियर्ड हिम एंड फेल्ट दैट हिज वर्क वॉज इक्वली इम्पोर्टेंट। रेड लाइट और ग्रीन लाइट की बात, रेड लाइट और ग्रीन लाइट ने ऑरेंज की बातें सुन ली और वो कहते हैं कि हाँ भाई इक्वली, हम भी तुम भी इक्वली इम्पोर्टेंट हो, हम जितने इम्पोर्टेंट है यानी कि रेड लाइट जितनी इम्पोर्टेंट है तो उतनी ही ग्रीन लाइट भी इम्पोर्टेंट है, और जितनी ग्रीन लाइट इम्पोर्टेंट है उतनी ही ऑरेंज लाइट भी उतनी ही इम्पोर्टेंट है। इसका मतलब होता है इक्वली, तीनों के तीनों लाइट्स इक्वली इम्पोर्टेंट है। We are sorry, orange, red and green. अब वो दोनों सॉरी फील करते हैं और
and said, "We are friends." That evening, when the police officer switched on the lights, Orange was very cheerful and excited. He glowed even brightly than before. तो इतना ऑरेंज लाइट इतना खुश हो जाता है और जैसे ही वो कहता है कि कोई बात नहीं हम तो फ्रेंड्स हैं हग कर लेता है और देन एट इवनिंग रात को जैसे पुलिस ऑफिसर पूरा दिन का काम खत्म करके वो लाइट्स को ऑफ कर देती राइट तो जैसे ही वो ऑन करता है तो ऑरेंज लाइट चीयरफुली बहुत ही खुश थी एक्साइटेड थी और ज्यादा ग्लो करने लगी थी बहुत ही ज्यादा ग्लो करने लगी थी ब्राइटली पहले से भी बहुत ज्यादा ब्राइटली फ्लैश कर रही थी बहुत ही अच्छी तरह से लाइट कर रही थी द थ्री लाइट्स वर्क वेल टुगेदर एवर आफ्टर एंड गो से ही अब क्या होता है तीनों के तीनों फ्रेंड्स फिर से साथ में हो जाते हैं और तीनों के तीनों इतने अच्छे से वर्क करने लगते हैं फिर कभी भी उन्होंने अलग नहीं हुए दे वर्क टुगेदर वेरी नाइसली बहुत ही अच्छे से वर्क करने लगे इसके लिए हमें जहाँ पे भी टीम की जरूरत हो हम जब फ्रेंड्स कोई टीम वर्क करते हैं राइट तो हमें टीम में ही वर्क करना चाहिए सेपरेटली वर्क करने से कोई उसका मतलब नहीं होता है राइट तो हमें हमेशा दूसरों की फीलिंग्स के बारे में सोचना है कभी हार्ड वर्ड्स बहुत ऐसे वर्ड्स नहीं कहने चाहिए जिसके कारण किसी को बुरा फील हो किसी को अपने आप में सेल्फ में ऐसा लगने लगे कि मेरी इम्पोर्टेंस कम है ऐसा कुछ नहीं होता है सबकी इम्पोर्टेंस इक्वली बहुत ही ज्यादा होती है सबकी बराबर होती है कोई ऊपर कोई नीचे कोई ऐसा नहीं होता राइट तो ये स्टोरी कितनी बहुत ही अच्छी थी और इसमें से मॉरल भी बहुत ही अच्छा सा मिलता है राइट वी हैव टू डू वर्क इन टीम राइट हमें टीम वर्क में ही काम करना चाहिए सेपरेटली और कभी किसी को हर्ट फील करवाना नहीं चाहिए राइट चिल्ड्रन थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस